दोस्तों नमस्कार। ये जो खड़ी फसल आप देख रहे हो ना, ये अर्जमस्तर राजस्थान की है। देखो क्या हाल हो गया है, जैसे कंबाइन ने कटाई करी होती है ना, बाद में दिखती नहीं, वैसा ही हाल। अगर हम बर्फ़ की बात करें तो अभी भी 2 से 2.5 फुट बर्फ़ ज़मीन में पड़ी है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं दोस्तों, गेहूं का क्या हाल किया होगा इसने। गेहूं, चना, सरसों सब कुछ बर्बाद हो गया इस एरिया में। ऐसी ओलावृष्टि